तो हेलो एंड वेलकम गाइस, फिर से मेरी न्यू ब्लॉग चैनल पर आप सभी को स्वागत है। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो, आज मैं कहीं नहीं गया, मतलब घर में हूँ, क्योंकि फाइनली इतना इंतज़ार करने के बाद तुम्हारा भाई का आ चुके हैं कीबोर्ड, जो आप लोगों को सामने थोड़ी देर बाद दिखाने वाला हूँ। क्योंकि उस कीबोर्ड के अंदर क्या क्या चीज़ है, क्या क्या नहीं है, उस कीबोर्ड का हम लोग पूरा अनबॉक्सिंग करेंगे इस ब्लॉग में, और उसके देखेंगे उसका क्या क्या चीज़ होता है और फ़ोन में चलता है कि नहीं चलता है, मतलब सारे कुछ दिखाने वाला हूँ इस ब्लॉग के अंदर। वीडियो को एंड तक देखते रहना, और चैनल पे जो नया है यार, सब्सक्राइब करके बगल वाली नोटिफिकेशन बॉल पे सेट कर देना, और इस वीडियो को लाइक कर देना। चलिए आज उस जो हमारा कीबोर्ड है उसको अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ, और आप लोग को सबसे पहले उस कीबोर्ड को हम लोग को दिखा देता हूँ। तो ये जो गैस कीबोर्ड हमारा हाथ में दिख रहा है, यही कीबोर्ड जो मैंने मंगाया था, ये कीबोर्ड आ चुके हैं। तो इसको हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ, किस तरीके से इसका काम करता है फ़ोन में। तो चलिए, इस कीबोर्ड में फ़ायदा बहुत सारा होने वाला है, क्योंकि इसके फ़ायदों के बारे में हम लोग बात कर लेता हूँ। तो इसमें आप लोग एक यूट्यूब चैनल चलाता हो तो आप लोगों के लिए बेस्ट रहेगा, क्योंकि इसमें वीडियो टाइटल डिस्क्रिप्शन इसको लिखने में कितना टाइम लग जाता है। तो इस कीबोर्ड के माध्यम से इजीली देख सकता हो, और इस कीबोर्ड के बहुत सारे ऐसे काम कर सकते हो। तो सबसे पहले हम लोग का अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ, उसके बारे में, इसका फ़ायदा के बारे में बात कर लेता हूँ, ठीक है। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ। तो गैस ये जो देख रहा है, ये हमारा घर है, और घर घर में ही, मतलब घर में ही अनबॉक्सिंग करने वाला हो। तो चलिए हम लोग लेकर चलता हूँ, और सबसे पहले हम लोग धीरे धीरे आता हूँ। आने के बाद इधर टेबल को ऊपर रखेंगे, देख सकते हो। आज में कहीं नहीं जाया, सिर्फ घर में ही इसको अनबॉक्सिंग करने के लिए छोटा सा ब्लॉग शूट कर रहा हूँ, 2 मिनट का ब्लॉग। ब्लॉग को एंड तक देखते रहना, ताकि आप लोग भी इस तरीके से कोई कीबोर्ड वगैरह लेता हो तो आप लोग को अच्छा से पता चल जाए किस तरीके से होता है। 2 मिनट का ब्लॉग एंड तक देखते रहना। चलिए अनबॉक्सिंग करता हूँ, और हम लोग को पीछे कैमरा से मैं अनबॉक्सिंग करके आप लोग को दिखा देता हूँ। I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluate it. That's how I end up on the top, man. ये जो कीबोर्ड है आप लोग फ़ोन में आराम से चला सकता हो, इजी चल जाएगा फ़ोन में, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और आप लोग इसका साथ में माउस भी यूज़ करने चाहता हो तो भी कर सकते हो। अगर आप लोग को गेम वगैरह कुछ भी खेलना है तो ये कीबोर्ड के माध्यम से खेल सकता हो फ़ोन में लगा के, ठीक है। तो गाइस आज के लिए वीडियो इतना ही, तब तक के लिए गुड बाय।